आपने गठबंधन की बात कर रहे हैं इनेलो नेता, अभी अगर जरूरत पड़ी तो गठबंधन किया जाएगा कांग्रेस से, क्या कहना चाहेंगे, किस तरह की स्थिति रहेगी? वक्तन फवक्तन विरोधी पार्टियों के लोग इकट्ठे होते हैं। अब के चूंकि हर आदमी दुखी है, हर वर्ग दुखी है, तो निश्चित रूप से ये हमारी जो परिवर्तन यात्रा है उससे सभी लोग प्रभावित होंगे। कौन कौन सी पार्टियां संपर्क में है चौटाला साहब आपके? जितनी भी विपक्षी पार्टियां हैं, इवन